This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only. सबसे पहले हम एक यूज्ड स्काई शॉट का पाइप ले लेंगे। उसके बाद उसका नीच का जो मिट्टी वाला साइड है उसका 1 सेंटीमीटर छोड़ के कट लेना है। कट लेने के बाद उसके नीच साइड में मिट्टी डाल के अच्छे से पिट के 2 सेंटीमीटर मिट्टी भर लेना है। उसके बाद मिट्टी के ऊपर हॉट ग्लू लगा देना है और थोड़ी देर सूखने के लिए छोड़ देना है। उसके बाद एक यूज्ड सूटली बॉम्ब या मैच स्टिक का पाउडर को लेके नाली के अंदर डाल देना है। उसके बाद फ्यूज डाल के एक पेपर का बॉल बना के उसके अंदर डाल देना है। और हॉट ग्लू डाल के थोड़ी देर सूखने के लिए छोड़ देना है। हमारा बिजली बॉम्ब रेडी हो चुका है। चलिए इसका टेस्टिंग देखते हैं।